तमाम दोस्तों भाइयों बड़े बुजुर्ग भी बैठे हैं, मैं सिर्फ दो चार बातें करूंगा, ज्यादा नहीं करूंगा क्योंकि टाइम काफी हो गया। इसके साथ साथ मेरे जो पंजाब की क्यादत है, फरीद की क्यादत है, उनका शुक्रिया अदा करता हूँ। गुरु जी ने काबल समझा था कि गुजरात की पार्टी का जो अहम जिम्मेदारी थी वो मुझ पर सौंपी गई थी, वो मैंने आज एक आप सब भाइयों के गुलदस्ते में से एक फूल निकाला है। माशाल्लाह, वो फूल की इतनी खुशबू है कि दिल करता है कि उसकी बातें बार बार करता चला जाओ। अब अगर ज्यादा बात करूं तो जितने भी फूल हैं वो हमारे लिए नायाब हैं। मैं सिर्फ इतना कहूंगा कि जिस चीज का हमने इंतखाब किया है माशाल्लाह उसकी स्पीच लैंग्वेज और उसके कोट वर्ड इतने प्यारे हैं कि दिल करता है उसको सारा दिन बातों पर लगा दो। माशाल्लाह, वो है मोहम्मद अनवर कंग, जिसको हमने जिसका गुजरात की जो पार्टी का जनरल सेक्रेटरी बनाया है, मैं इनको दिल की असाद रहनी से इस पार्टी में शमूलियत पर वेलकम करता हूँ। और मेरी दिली दुआ है कि हमारे जितने भी चिराग हैं वो इसी तरह रोशन होंगे और मरकज की जितनी भी मरकज में जितने भी बैठे हुए हैं इस चिराग से मुस्तफीद होंगे और चिराग और रोशन करेंगे। इसके साथ सबसे पहले जो बात है वो मैं ये करता चलूं कि हमारा इतिहाद जो बना है इसकी बुनियाद 2 साल पहले की रखी गई थी, लेकिन आज इसका जो हकीकी तौर पर जो नमूदार हुआ वो चिराग आज एक रोशन किया है और रोशन करने हैं। इसके साथ साथ मैं एक और बात बताता चलूं कि डिस्ट्रिक्ट गुजरात की जो अगला प्रोग्राम होगा वो डिस्ट्रिक्ट गुजरात में होगा, वहाँ से एक आदमी हम लेंगे जो हमारे इतिहाद को मजीद कायम और दायम करेगा और बरादरी को इतिहाद इसके इताद के लिए और काम करेंगे। मैं इसके साथ ही इन अल्फाज से आप सब की मोहब्बत का तलबगार हूँ कि हमारे जितने भी भाई हैं प्रोजेक्ट आगे आएंगे, काफ़ी आएंगे, लेकिन नूदोनमाइश हम अभी नहीं कर सकते। जब तक जितने भी प्रोजेक्ट हैं उनकी नूदोनमाइश करेंगे वो आप सब उसमें इतादी होंगे। मैं कंग चंदन के तमाम दोस्तों को सिर्फ एक बात बताऊँगा, हमारे जितने भी भाई मिडिल क्लास हैं अगर हम उसके साथ शाना बिशाना खड़े हैं, नजायज किसी चीज नजायज उनकी जगह पर किसी ने कब्जा किया हो तो हम उनके साथ खड़े हैं। इसके साथ साथ एक बात और बता, अगर पढ़े लिखे हैं आगे भी ज्वाइन करवाएं, हमारा वादा है। इन्हीं लिफाज के साथ मैं शुक्रिया अदा करता हूँ, बहुत मेहरबान।